इसको ढुर ढुर करता फिर रहा है पूरी रोड पे, तू अकेला ही चलेगा क्या? तो गाइस एक बार द केडी जोन राइडिंग कर रहे थे, तभी एक पुलिस वाले ने उन्हें पकड़ लिया और ये बोलने लगे कि तुम बहुत तेज गाड़ी चला रहे हो। उसके बाद उन्होंने गाड़ी का डॉक्यूमेंट्स दिखाने के लिए बोला। उसके बाद कुछ ऐसा सीन हो जाता है। सर क्या की गाड़ी लेके धूम मचाता फिर रहा है। पेपर दिखा जरा, कहाँ रहता है तू? सर मैं रहता हूँ कर्णप्रयाग में, कर्णप्रयाग रहता हूँ सर। सर सब कुछ है सर। सर मैं नहीं था सर, 60-70 इतना ही चल रहा था सर। सीधी रोड है सर यहाँ पे तो। सर 80 TB होता है ना लीगल सर, उससे कम है सर। आराम से चल रहा है सर। मैं स्पीड भी नहीं थे सर ज़्यादा। जाऊँ सर?